झुंड बना लेने से कोई ताकतवर नहीं हो जाता। अगर झुंड से ताकत होती तो शेर भैंस को शिकार नहीं करता। झुंड में रहती भैंस हैवी हैवी, लेकिन जब वो कूद के गर्दन पकड़ता है ना, तो झुंड में रहने से कुछ नहीं होता। किसी को हराने के लिए बहुत ताकतवर विपक्ष चाहिए होता है, बहुत ताकतवर। इसके लिए बहुत ताकत चाहिए, बहुत विचारधारा चाहिए, स्ट्रेटेजी चाहिए, प्लानिंग चाहिए, कायदे के लोगों को अपने साथ जोड़ना चाहिए। वो सब खैर बात की बातें हैं, बाद में करेंगे। लेकिन मजेदार चीज है पढ़ाई। अगर वो तुम्हारे विवेक को जिंदा कर दे तो मजेदार। हिंदुस्तान में पढ़ाई क्या है कि तुम परसेंटेज लेकर